वेलकम बैक टू द वीडियो। तो आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं फ्री फायर लोल बोल। तो टाइम ना वेस्ट करते हैं, चलिए शुरू करते हैं। हाँ तो भाई, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर से दबा दो यार। और बस इतना ही कर दीजिए, वही बहुत काफ़ी है भाई हमारे लिए। तो डबल M2 भी मैंने कभी चलाई नहीं है, पर इसकी खोपड़ी तोड़ेंगे जो भी बंदा आया है हमारे अपोनेंट टीम में। आज पूरी रॉक FF की आत्मा लाएंगे अपने अंदर। भाई कहाँ गया रे? अबे यार, एक तो एनिमी भी ना अलग ही चिमकांडी है भाई। कहाँ छुप के बैठा है रे तू? रुक जाओ, पक्का उस साइड ही बैठा होगा। ये देखो बंदा कहाँ। फिश से मार दूंगा इसे, फिश से मार दूंगा। देख लो डैमेज दिया है। अब देखो अब देखो अब देखो। ओपी ओपी इन द चैट। क्या गुंडा बनेगा रे मैं? पर यार तब भी इमोट क्यों दिखाया उसने मुझे? इसकी खोपड़ी मैं तोड़ता है। तू बेचारे तू रॉक एफ मोमेंट। हाँ भाई कहाँ है? आजा आजा। सिंपल तो मिलेगा नहीं तू, क्योंकि भाई तू बड़ा लेवगी बनता है। डबल वेक्टर लेके मार रहा है। डबल वेक्टर हमेशा नूब चलाते हैं, ऐसा मेरा मानना है। कैसे कहते हैं उसे पता नहीं, पर तब भी इसमें चलो इसमें चलता हूँ। खुश यार अंदर बंदा यहाँ है मेरा। अलग ही आदमी बनने मिलते हैं यार गेम में। मर गया। ओपी बोलते, आलू जलाते, इमोट दिखाते। तो आप भी इस बात पे एक लाइक कर दीजिएगा। लाइक तो बनता है यार, सब्सक्राइब बनता है भाई। बहुत मेहनत कर रहा है थारा भाई जोगिंदर। अरे बात है, मैं जोगिंदर को क्यों ले आता हूँ वीडियो में वैसे अपने, बट दैट्स नाइस। हेलो बंदे, कहाँ है भाई तू? एक तो उसके छुपने की आदत बड़ी गंदी लगती है यार। एक तो डबल वेक्टर ऊपर से छुपते छुपते आएगा। ये हो अलग ही बंदा है, पता नहीं कहाँ से आ रहा था। मार पोपट लाल। पोपट बन गया मेरा तो। इमोट दिखा रहे हैं कि इमोट लेके चड्डी फाड़ दी। इसकी चड्डी मैं फाड़ता हूँ, रुक जाओ। ऐसा स्मोक क्या कहते हैं इसे, कमेंट में बताना। जो भी है बवंडर वाला ग्रेनेड। पोपट लाल बनना मेरे को भाई कोई नहीं रोक सकता भाई। मैं खुद का पोपट खुद ही करता हूँ। रुक जाओ, इसके ऊपर चल रहा हूँ मैं। लिटरली इसके ऊपर चल रहा था। डबल वेक्टर से मारूंगा इसे, फायर भी नहीं कर पाया बंदा है। ये मैं प्रो हूँ। हाँ तो भाई बस 3 राउंड और जीतो और विक्ट्री, क्योंकि 2-2 चल रहा है। बस खतरनाक ओपी बोलते हैं। भाई कहाँ है बंदा? अब देखो तुम, ढूंढता रह जाऊंगा, मिलेगा नहीं बंदा। ये है इतना अजीब बंदा है। इसे फिश से मारूंगा, देखिएगा। फीड से मारूंगा तो लाइक करना पड़ेगा। फिश से मार दूंगा आज। ओपी बोलते, लाइक करते, सब्सक्राइब करते, बेल आइकन दबाते। हाँ तो भाई खोपड़ी मैं देखता हूँ तुम्हें कैसे तोड़ते हैं। रॉक एफ मोमेंट दिखाऊं तो ये कुछ ज्यादा हो गया वैसे तो। 50 रुपये काटो रेटिंग का। अभी देखो, वो तेरी क्या मस्त हेडशॉट लगा था भाई, पर मरा नहीं। मिस भाई। 4-4 क्या डैमेज पड़ रहा है? क्या गुंडा बनेगा रे मैं? पे भाग क्यों रहा है? डबल वेक्टर ले क्या लगी चिमकांडी इंसान। रुक जाओ, इसे वन टैप मारूंगा। सब्सक्राइब कर दो बस तुम लोग। धूम। भाई साहब इतना तगड़ा हेडशॉट है। अज्जू भाई की तरह मारना सीख गया मैं तो। ओपी बोलते, लाइक करते, सब्सक्राइब करते, बेल आइकन दबाते। और ये मैं कितने बार बोलूंगा भाई? चलो लास्ट बार है। सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। हाँ, इसे पैक करता हूँ यहीं पर। शायद नहीं हो पाया पैक। हाँ तो भाई आजा। तो देख सकते हैं भाई, अलग ही इंसान है भाई। कितना भाग रहा है। ओपी बोलते, भैया बोलते। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। भाई किल देखो भाई, तुम रुक जाओ।